नमस्कार दोस्तों, मैं अमृत आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपका चैनल पे। दोस्तों आज हम बात करेंगे हमारी इस कॉलोनी के बारे में। दोस्तों हमारी इस कॉलोनी में ये नया ब्लीडिंग स्टार्ट हुआ है, ठीक है। दोस्तों अभी इस ब्लीडिंग में हुआ क्या है, हमारे अंदर जो जितना मादी ने अंडा दिया है सारे के सारे अंडा अनफर्टाइल निकला, ठीक है दोस्तों। ज़्यादातर अंडा अनफर्टाइल ही हुआ है। ये पहला ब्रीडिंग के दौरान ऐसा होता है, लेकिन हमारे इधर का जितना अंडा दे दिया है सारा के सारा ही अनफर्टाइल हो गया है, ठीक है। तो दोस्तों हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे हमारे साथ कितना अंडा अभी अनफर्टाइल हुआ है, उसके बारे में हम आप लोगों का देखेंगे कि हमारे इधर अंडा कितना अनफर्टाइल हुआ है, ठीक है। तो दोस्तों अभी देखो इस मटके में यहाँ पर भी 2-3 अंडा फेंक दिया है, वो भी अनफर्टाइल है। कल मैंने देखा था, इसको भी अनफर्टाइल हो गया। और इस मटके में अंडे आते हैं, लेकिन वो भी पूरे के पूरा डिमांड फटल थी, लेकिन इसमें 2-3 चिक निकला है। इसमें 3 चिक निकला और एक भी अनफर्टाइल हुआ है, ठीक है। और बाकी सारा अंडा अनफर्टाइल ही है, ठीक है दोस्तों। अभी हम देखेंगे इसमें जो 3-4 अंडा दे दिया था, वो भी पूरे के पूरे अंडा ही अनफर्टाइल है, तीनों अंडा अनफर्टाइल है। और इसमें 4-5 अंडा है, लेकिन ये भी अनफर्टाइल निकला है। ये नया मादी है, 2 मादी एक साथ मिलकर अंडा दे दिया था, लेकिन वो भी अनफर्टाइल निकला। इस मटके में भी 4 अंडा दिया जाता है, लेकिन ये भी दोस्तों अनफर्टाइल है। सिर्फ इसमें 3 बच्चा निकला है, और उस मटके में 3 चिक निकला है, और बाकी सब की सब अनफर्टाइल ही निकला है। और इसमें दोस्तों बाकी अनफर्टाइल अंडा मैंने निकाल दिया, सिर्फ एक ही चिक्स निकला है, ठीक है दोस्तों। बाकी सब सारा अंडा मैंने फेंक दिया है, सब अनफर्टाइल हो गया। तो दोस्तों अभी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा ये किस लिए हुआ है। तो ये दोस्तों इसलिए हुआ है, ये सारा जो चिक्स है नया चिक्स है, ठीक है दोस्तों। सब नया चिक्स है, तो इसीलिए उसका जो अंडा इसीलिए वो अनफर्टाइल हुआ है। तो पहला ब्लीडिंग था, इसीलिए इस बार ये हुआ है, शायद अगली बार ऐसा नहीं होगा। तो दोस्तों तो अभी आप लोगों के साथ शेयर करेंगे कितना अंडा यहाँ पर अभी अनफर्टाइल हो चुका है मेरा, और कितना चिक्स निकला है। दोस्तों आप देखिए इधर मैंने रखा है पूरे सारे अंडा, इधर पूरा अनफर्टाइल अंडा है ये दोस्तों। इधर 2 अंडा अभी इधर मैंने फेंक दिया है, टूट गया है। और इधर जो देख रहे हैं तो पूरे के पूरे सब अनफर्टाइल अंडा है, ठीक है। इसमें 10 बार अंडा हो गया, और शायद मोटकी में भी और भी 4-5 अंडा होगा, लेकिन कुल मिला के आप देखिए सारे बहुत अंडा मेरा अभी इस कॉलोनी पे अनफर्टाइल निकला है, ठीक है दोस्तों। तो इसी दौरान इस बार हमारी इस कॉलोनी में ब्रीडिंग अच्छा नहीं हुआ। अभी दूसरी बार देखेंगे इसमें क्या हाल चलेगा, ठीक है। ये पहला ब्रीडिंग था, इसीलिए इस अंडा अनफर्टाइल हुआ। शायद अभी जो होगा वो अनफर्टाइल नहीं होगा। अनफर्टाइल तो ऐसे भी तो 1-2 होता ही है, लेकिन हमारे जो इधर पर पूरा की पूरा ही अनफर्टाइल निकला है। ज़्यादातर ही कॉलोनी मोटकी में अनफर्टाइल निकला है, ठीक है दोस्तों। तो इसलिए मैंने सोचा कि पहला ब्लीडिंग जिसका भी हो, पहला ब्लीडिंग में अनफर्टाइल निकला, तो इसीलिए कोई मुश्किल की बात नहीं है, ये कभी कभी होता ही है। और पहला ब्लीडिंग के दौरान जो चिक्स को पूरी तरह से समझता नहीं है, इसीलिए अनफर्टाइल हो जाता है। अब देखिए कितना अंडा और भी है, पूरा के पूरा अंडा अनफर्टाइल है।